अमेज़न जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। ये जंगल 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। पृथ्वी का 20% ऑक्सीजन अमेज़न के जंगलों से ही आता है। इस जंगल में 4 अरब से ज्यादा पेड़ है और यहाँ के पेड़ बहुत ही घने और विशालकाय है, जिस कारण यहाँ की जमीन पर सूरज की किरणें तक नहीं पहुँच पाती। इसे रेन फॉरेस्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ हर समय बारिश होती रहती है। और यही वो खतरनाक जंगल है जहाँ दुनिया का सबसे खतरनाक जीव ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। क्या आप इस खतरनाक जंगल में जाना चाहोगे? कमेंट करके जरूर बताएं।